फानूस जो रखवाया था उसकी हल्की नीली रोशनी सोहरा की शफाफ चांदनी के मानंद थी और अंदर की फिजा अतरबेज थी खैमे के अंदर रेशमी पर्दे आवेज़ा थे नाजी सलाहुद्दीन अयूबी के साथ खैमे में गया और पूछा उसे जरा सी देर के लिए भेज दूँ मैं वादा खिलाफी से बहुत डरता हूँ भेज दो सलाहुद्दीन एयूबी ने कहा और नाजी हिरन की तरह चौकड़ियाँ भरता खैमे से निकल गया थोड़ा ही वक्त तो गुजरा होगा कि सलाहुद्दीन अयूबी के मुहाफिजों ने एक रकासा को उसके खैमे की तरफ आते देखा खैमे के हर तरफ़ मशाला रोशन थी रोशनी का ये इंतज़ाम अली बिन सुफियान ने कराया था ताकि रात के वक्त तो मुहाफिज गिरदो पेश को अच्छी तरह देख सके रक्कासा क़रीब आई तो उन्होंने उसे पहचान लिया उन्होंने उसे रक्स में देखा था ये वही लड़की थी जो टोकरे में से निकली थी वो जकुई थी वो रक्स के लिबास में थी ये लिबास तो शुक्न था उसमें वो और थी महाफिजों के कमांडर ने उसे रोक लिया जकुई ने उसे बताया उसे अमीर मिस्र सलाहुद्दीन एयूबी ने बुलाया है कमांडर ने उसे बताया कि ये उन अमीरों में से नहीं जो तुम जैसी फ्वाशा लड़कियों के साथ रातें गुजारते हैं आप उनसे पूछ ले जकुइने ने कहा मैं बिन बुलाए आने की जरूरत नहीं कर सकती उनका बुलावा तुम्हें किस तरह मिला था कमांडर ने पूछा सालार नाजी ने कहा कि तुम्हें अमीर मिस्र बुलाते हैं जकुई ने कहा आप कहते हैं तो मैं वापस चली जाती हूँ अमीर ने जवाब तलबी की तो खुद भुगत लेना कमांडर तस्लीम नहीं कर सकता था कि सलाहुद्दीन एयूबी ने अपनी ख्वाफगा में एक रक्कासा को बुलाया है वो अयूबी के किरदार से वाकिफ था उसके उस हुक्म से भी वाकिफ था कि नाचने गाने वालियों से ताल्लुक़ रखने वाले को 100 दुर्रे लगाए जाएंगे कमांडर शिश्व बेंच में पड़ गया सोच सोचकर उसने जुर्रत की और सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे में चला गया अयूबी अंदर टहल रहा था कमांडर ने डरते डरते के बाहर एक रक्कासा खड़ी है कहती है कि हुजूर ने उसे बुलाया है सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा उसे अंदर भेज दो कमांडर बाहर निकला और जकोई को अंदर भेज दिया मुहाफों को तो उनका अमीर और सालार आजम उस लड़की को बाहर निकाल देंगे वो सब उसकी गरजदार आवाज सुनने के लिए तैयार हो गए मगर उन्हें ऐसी कोई आवाज न सुनाई दी रात गुजरती जा रही थी अंदर से धीमी धीमी बातों की आवाजें सुनाई देने लगी मुहाफिज दस्ते का कमांडर बेकरारी के आलम में इधर उधर तैरने लगा एक मुहाफिज ने उसे कहा क्या ये हुक्म सिर्फ हमारे लिए है कि किसी खाशा के साथ ताल्लुक रखना जुर्म है हाँ उसने जवाब दिया हुक्म सिर्फ के लिए और कानून सिर्फ के लिए होते अमीर मिस्र को दुर्रे नहीं लगाए जा सकते बादशाहों का कोई किरदार नहीं होता कमांडर ने जल कर कहा सलाहुद्दीन अयूबी शराब भी पीता होगा हम पर झूठी पारसाई का रुआब जमाया जाता है उनकी निगाहों में सलाहुद्दीन अयूबी का जो बुत था वो टूट फूट गया उस बुत में से एक अरबी शहजादा निकला जो आयाश और बदकार था पारसाई के पर्दे में गुनाबा ब का मरतकब हो रहा था नाजी बहुत खुश था सलाहुद्दीन अयूबी की खुशनुदी के लिए उसने शराब सूंगी भी नहीं थी वह अपने खेमे में बैठा मुसर्रत से झूम रहा था उसके सामने उसका नायब सालार और बैठा था उसने नाजी से कहा उसे गए बहुत वक्त तो गुजर गया है मालूम होता है हमारा तीर सलाहुद्दीन अयूबी के दिल में उतर गया है मेरा तीर खता कब गया था नाजी ने कहका लगा कर कहा अगर ये तीर खता जाता तो फौरन यही लौट के हमारे पास आ जाता तुम ठीक कहते हो और ने कहा जकोई इंसान के रूप में तिलिस्म है मालूम होता है ये लड़की हशीशैन के साथ रही है वरना सलाहुद्दीन अयूबी जैसा बुत कभी न तोड़ सकती मैंने उसे जो सबक दिए थे वो हशीशैन के कभी वह गुमान में भी न आए होंगे नाजी ने कहा हम सलाहुद्दीन के हलक से शराब उतारनी रह गई है। नाजी को बाहर कदमों की आहट सुनाई दी वो दौड़ कर बाहर गया वो जकूई नहीं थी कोई सिपाही जा रहा था नाजी ने दूर से सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे की तरफ देखा पर्दे गिरे हुए थे और बाहर मुहाफिज खड़े थे उसने अंदर जाकर और कहा अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मेरी जकुई ने बुत तोड़ डाला है रात का आखिरी पैर था जब जकुई सलाउद्दीन अयूबी के खेमे से निकली नाजी के खेमे में जाने की बजाय वो दूसरी तरफ चली गई रास्ते में एक आदमी खड़ा था जिसका जिस्म सर से पाओ तक एक ही लुबादे में ढका हुआ था उसने धीमी सी आवाज में जकोई को पुकारा वो उस आदमी के पास चली गई वो आदमी उसे एक खेमे में ले गया बहुत देर बाद वो उस खेमे से निकली और नाजी के खेमे का रुख कर लिया नाजी उस वक्त तक जाग रहा था और कई बार बाहर निकलकर सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे को देख चुका था के ने सलाउद्दीन अय्यूबी को फांस लिया है और उसे आसमान की बुलंदियों से घसीटकर नाजी की ज़हनियत की पस्तियों में ले आई है औरोष उसने कहा रात तो गुजर गई है वो अभी तक नहीं आई वो अब आएगी भी नहीं औरोष ने कहा अमीर मिस्र उसे अपने साथ ले जाएगा ऐसे हीरे को कोई शहजादा वापस नहीं किया करता तुमने उस पर भी गौर किया है नहीं नाजी ने कहा मैंने अपनी चाल का यह पहलू तो सोचा ही नहीं था क्या ये नहीं हो सकता कि अमीर मिस्र जकुई के साथ बाकायदा शादी कर ले और ने कहा इस सूरत में ये ख़तरा है कि लड़की हमारे काम की नहीं रहेंगी वो है तो होशियार नाजी ने कहा मगर रकासा का क्या भरोसा रक्का की बेटी है और तजुर्बाकार पेशावर है धोखा दे सकती है वो गहरी सोच में खोया हुआ था कि जकोई उसके खेमे में दाखिल हुई उसने कहा, अपने अमीर के का वजन करो और लाओ इतना सोना आपने मेरा यही इनाम मुक्र किया था ना पहले बताओ हुआ क्या नाजी ने बेताबी से पूछा जो आप चाहते थे जकोई ने जवाब दिया आपको ये किसने बताया था कि सलाहुद्दीन अयूबी पत्थर है, है और मुसलमानों के अल्लाह का साया है उसने ज़मीन पर पाओ का मार कर कहा, वो इस से ज़्यादा बेबस है जिसे हवा के हल्के हल्के झोंके उड़ाते फिरते हैं तुम्हारे हुस्न के जादू और जबान के तिलिस्म ने उसे रेत बनाया है और वरना यकम कमबख्त चटान था हाँ, चटान था, जकुइन का अब रेतीला टीला भी नहीं मेरे मुतालिक कोई बात हुई थी नाजी ने पूछा हाँ जकुइन ने जवाब दिया पूछता था नाजी कैसा आदमी है मैंने जवाब दिया कि मिस्र में अगर किसी पर आपको एतमाद करना चाहिए तो वो सिर्फ नाजी है उसने पूछा कि तुम किस तरह उसे जानती हूँ मैंने कहा कि वो मेरे बाप के गहरे दोस्त है हमारे घर गए थे और मेरे बाप से कहते थे कि मैं सलाहुद्दीन अयूबी का गुलाम हूँ मुझे समुंदर में कूदने का हुक्म देंगे तो कूद जाऊंगा फिर उसने मुझसे पूछा कि तुम बास्मत लड़की हो मैंने कहा कि मैं आपकी लौंडी हूँ आपका हर हुक्म सर आँखों पर कहने लगा कुछ देर मेरे पास बैठो मैं उसके पास बैठ गई फिर वो अगर पत्थर था तो मोम हो गया और मैंने मोम को अपने साचे में ढाल लिया उससे रुखसत होने लगी तो उसने मुझसे माफी मांगी कहने लगा मैंने जिंदगी में पहला गुना किया है मैंने कहा यह गुना नहीं आपने मेरे साथ धोखा नहीं किया जबरदस्ती नहीं की मुझे बादशाहों की तरह हुक्म देकर नहीं बुलाया मैं खुद आई थी फिर भी आऊँगी लड़की ने हर एक बात इस तरह खुलकर सुनाई जिस तरह उसका जिस्म औरिया था। नाजी ने जोश मुसर्रत उसे अपने बाजू में ले लिया और जकोई को खराज तहसीन और नाजी को मुबारकबाद पेश करके खैमे से निकल गया सोहरा की उस पर इसरा रात की कोख से जिस सुबह ने जन्म लिया वो किसी भी शहराई सुबह से मुख्तलिफ नहीं थी मगर उस सुबह के उजाले ने अपने तारिक सीने में एक राज छुपा लिया था जिसकी कीमत इस सल्तनत इस्लामिया जितनी थी जिसके क्याम और इस्तेहकाम का ख्वाब सलाहुद्दीन अयूबी ने देखा और उसकी ताबीर का अजम लेकर जवान हुआ था। रात उस सहरा में जो वाकिया हुआ, उसके दो पहलू थे, एक पहलू से सिर्फ़ नाजी और ओरोश वाकित थे, दूसरे पहलू से सलाउद्दीन अयूबी का मुहाफिज दस्ता वाकित था, और सलाउद्दीन अयूबी उसका सरागरसा और जासूस अली बिन सुफियान और जकुई तीन ऐसे अफराद थे जो इस वाक्ये के दोनों पहलुओं से वाकिफ थे सलाहुद्दीन अयूबी और उसके स्टाफ को नाजी ने नहायत शान व शौकत और अकीदतमंदी से रुखसत किया सोडानी फौज दो रवैया खड़ी सलाहुद्दीन अयूबी जिंदाबाद के नारे लगा रही थी सलाहुलद्दीन यूबी ने नारों के जवाब में बाजू लहराने मुस्कुराने और दीगर तकल्लुफात की परवाह न की नाजी से हाथ मिलाया अपने घोड़े को ईड़ लगा दी उसके पीछे उसके मुहाफ़ों और दीगर स्टाफ को भी घोड़े दौड़ाने पड़े अपने मरकजी दफ्तर में पहुँच कर वो अली बिन सूफियान और अपने एक नायब को अंदर ले गया और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया वो सारा दिन कमरे में बंद रहे सूरज गुरूब हुआ रात तारीख हो गई कमरे के अंदर खाना तो दरकिनार पानी भी नहीं गया रात खासी गुजर चुकी थी जब तीनों बाहर निकले और अपने अपने घर को रवाना हुए अली बिन सुफियान उनसे अलग हुआ तो महाफिजों के दस्ते के कमांडर ने उसे रोक लिया और कहा मोहतरम हमारा फर्ज है कि हुक्म माने और जबाने बंद रखे लेकिन मेरे दस्ते में एक मायूसी और बेतमानी पैदा हो गई है खुद मैं भी उसका शिकार हो रहा हूँ कैसी मायूसी मुहाफिज कहते हैं कि एक फौज को शराब पीने की इजाज़त है तो हमें उससे क्यों मना किया गया है कमांडर ने कहा अगर आप मेरी शिकायत को गुस्ताखी समझे तो सजा दे दे लेकिन मेरी शिकायत सुन ले हम अपने अमीर को खुदा का बरगजीदा इंसान समझते थे और उस पर दिल व जान से फिदा थे मगर रात उसके खेमे में एक रक्कासा गई थी अली बिन सुफियान ने उसकी बात पूरी करते हुए कहा तुमने कोई गुस्ताखी नहीं की गुना अमीर करे या गुलाम सजा में कोई फर्क नहीं गुना बहरहाल गुना है मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि रक्कासा और अमीर मिस्र की खुफिया मुलाकात के साथ गुनाह का कोई ताल्लुक नहीं था यह क्या था अभी नहीं बताऊंगा आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ तुम सबको मालूम हो जाएगा कि रात क्या हुआ था उसने कमांडर के खंदे पर हाथ रख कर कहा मेरी बात गौर से सुनो आमिर बिन साले तुम पुराने अस्करी हो अच्छी तरह जानते हो कि फौज और फौज के सरबराहों के कुछ राज होते हैं जिनकी हिफाजत हम सब का फर्ज है रकासा का अमीर मिस्र के ख़ैमे में जाना भी एक राज है अपने जाबाजों को किसी शक में न पढ़ने दो और किसी से जिक्र तक न हो के रात क्या हुआ था अली बिन सुफियान की काबिलियत और कारनामों से ये कमांडर आगा था मुतमय हो गया और उसने अपने दस्ते के शकूक रफा कर दिए अगले रोज सलाहुद्दीन दोपहर का खाना खा रहा था कि उसे इत्तला दी गई कि नाजी मिलने आया है। सलाहुद्दीन अयूबी खाने से फारिग होकर नाजी से मिला नाजी का चेहरा बता रहा था कि घबराया हुआ है और गुस्से में भी है उसने हकलाने के लहजे में कहा काबिल सदर एहतराम अमीर क्या ये हुक्म आपने जारी किया है कि सौडानी मुहाफिज फौज की पचास हजार नफरी मिस्र की उस फौज में मदगम कर दी जाए जो हाल ही में तैयार हुई है हाँ ना जी सलाहुद्दीन अयूबी ने तहमुल से जवाब दिया मैंने कल सारा दिन और रात का कुछ हिस्सा सर्फ करके और बड़ी गहरी सोच व विचार के बाद ये फैसला तहरीर किया है कि जिस फौज के तुम सालार हो उसे मिस्र की फ़ौज में इस तरह मदगम कर दिया जाए कि हर दस्ते में सौदानियों की नफरी सिर्फ दस फीसद हो और तुम्हें ये हुक्म भी मिल चुका होगा तुम अब इस फौज के सालार नहीं होंगे तुम फौज के मरकजी दफ्तर में आ जाओगे नाजी ने कहा मुझे किस जुर्म की सजा दी जा रही है अगर तुम्हें ये फैसला पसंद नहीं तो फौज से अलग हो जाओ सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा मालूम होता है मेरे खिलाफ साजिश की गई है नाजी ने कहा आपके बुलंद दिमाग और गहरी नज़र को छानबीन कर लेनी चाहिए मरकज में मेरे बहुत से दुश्मन हैं मेरे दोस्त सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा मैंने ये फैसला सिर्फ इसलिए किया है कि मेरी इंतज़ामिया और फौज से साजिशों का खतरा हमेशा के लिए निकल जाए और मैंने ये फैसला इसलिए किया है कि फौज में किसी का अहदा कितना ही ऊंचा क्यों ना हो और कोई कितना ही अदना क्यों ना हो वो शराब ना पिए हिटलर बाजी न करे और फौजी हफ्शों में नाच गाने ना हो हिटलर बाजी ना करे और फौजी जश्नों में नाच गाने ना हो लेकिन आली जहां नाजी ने कहा मैंने हुजूर से इजाजत ले ली थी और मैंने शराब और नाच गाने की इजाज़त सिर्फ इसलिए दी थी कि उस फौज को उसकी असल हालत में देख कर सीखूँ जिसे तुम मिल्ल इस्लामिया की फौज कहते हो मैं पचास हजार नफरी को तरफ नहीं कर सकता मिस्री फौज में उसे मदगम करके उसके किरदार को सुधार दूंगा और ये भी सुन लो कि हम में कोई मिस्री, सोडानी शामी और अजमी नहीं है हम मुसलमान हैं हमारा झंडा एक और मजहब एक है अमीर अली मरतबत ने ये तो सोचा होता कि मेरी हैसियत क्या रह जाएगी जिसके तुम अहलो सलाउद्दीन अयूबी ने कहा अपने माजी पर खुद ही निगाह डालो जरूरी नहीं कि अपनी कारस्तानियों की दास्तान मुझसे सुनो फौरन वापस जाओ अपनी फौज की नफरी सामान जानवरों सामान खुरद नोश वगैरह के कागजात तैयार करके मेरे नायब के हवाले कर दो सात दिन के अंदर अंदर मेरे हुक्म की तामील मुकम्मल हो जाए नाजी ने कुछ कहना चाह लेकिन सलाउद्दीन अयूबी मुलाकात के कमरे से निकल गया ये बात नाजी के खुफिया हरम में भी पहुंच गई थी के जकुई को अमीर मिस्र ने रात भर का बारियाबी बारिया जकोई के खिलाफ हसद की आग पहले ही फैली हुई थी उसे आए अभी बहुत थोड़ा अरसा गुजरा था लेकिन नाजीब पहले रोज से ही उसे अपने साथ रखने लगा था उसे जरा सी देर के लिए भी अपने उस हरम में नहीं जाने दिया था जहाँ उसकी दिल पसंद नाचने वाली जवान लड़कियाँ रहती थीं जकोई को उसने अलग कमरा दिया था उन्हें यह तो मालूम न था कि नाजी उसे सलाहुद्दीन अयूबी को मोम करने की ट्रेनिंग दे रहा है और वह किसी बहुत बड़े तकरीबी मंसूबे पर काम कर रहा है यह रकासाएँ ये, रकासा ये देखकर जल भुन गई थी कि जकोई ने नाजी पर कब्जा कर लिया है और उसके दिल में उनके खिलाफ नफ़रत पैदा कर दिए हरम की दो लड़कियाँ जकोई को ठिकाने लगाने की सोचती रहती थी अब उन्होंने देखा कि जकोई को अमीर मिस्र ने भी इतना पसंद किया है कि उसे रात भर अपने खेमे में रखाए तो वो पागल सी हो गई उसे ठिकाने लगाने का वाद तरीका कत्ल था कत्ल के दो ही तरीके हो सकते थे जहर या किराए का कातिल जो उसे सोते में कत्ल कर आए दोनों तरीके मुमकिन नहीं थे क्योंकि जकोई बाहर नहीं निकलती थी और जहर देने के लिए उस तक रसाई नहीं हो सकती थी उन दोनों ने हरम की सबसे ज्यादा चालाक मुलाजिमा को एतमाद में ले रखा था उसे इनाम इकराम देती रहती थी जब हसद की इंतहा ने उनकी आंखों में खून उतार दिया तो उन्होंने उस मुलाजिमा को मुंह मांगे इनाम का लालच देकर अपना मुदा बयान कर दिया ये मुलाजिमा बड़ी खरांट और मंजी हुई औरत थी उसने कहा कि सालार की रिहाइश गांव में जाकर जकोई को जहर देना मुमकिन नहीं मौका महल देखकर उसे खंजर से कत्ल किया जा सकता है उसके लिए वक्त चाहिए उसने वादा किया कि वो जकुई के नकल व हरकत पर नजर रखेगी हो सकता है कोई मौका जल्दी निकल आए इस जुराई में पेशा औरत ने यह भी कहा कि अगर कोई मौका न निकला तो हशीशैन की मदद हासिल की जाएगी मगर वो मुआवजा बहुत ज्यादा लेते हैं दोनों लड़कियों ने उसे यकीन दिलाया ज्यादा से ज्यादा मुआवजा देने को तैयार है नाजी बेहद गुस्से के आलम में अपने कमरे में टहल रहा था जकुई उसे ठंडा करने की बहुत कोशिश कर चुकी थी लेकिन उसका गुस्सा बढ़ता जा रहा था आप मुझे उसके पास जाने दे जकुई ने चौथी बार कहा मैं उसे शीशे में उतार लूंगी बेकार है नाजी ने गरज कर कहा वो कम वक़्त हुक्म नामा जारी कर चुका है जिस पर अमल भी शुरू हो चुका है मुझे उसने कहीं का नहीं रहने दिया उस पर तुम्हारा जादू नहीं चल सका मुझे मालूम है कि मेरे खिलाफ ये साजिश करने वाले लोग कौन है वो मेरी उबरती हुई हैसियत से हसक करते हैं, मैं अमीर मिस्र बनने वाला था मैंने यहाँ के हुक्मरानों पर हुकूमत किए हालांकि मैं मामूली सा सालार था अब मैं सालार भी नहीं रहा उसने दरबान को अंदर बुलाकर कहा कि औरोश को बुला लाए उसका हमराज और नायब औरोश आया तो नाजी ने उसके साथ भी उसी मौजू पर बात की उसे वो कोई नई खबर नहीं सुना रहा था औरोश के साथ वो सलाहुद्दीन अयूबी के नए नामे पर तफसी तबादला ख्याल कर चुका था मगर दोनों उसके खिलाफ कोई कार्रवाई सोच नहीं सके थे अब उसके दिमाग में एक कार्रवाई आ गई थी उसने और कहा मैंने जवाबी कार्रवाई सोच ली है क्या बगावत नाजी ने कहा और चुपचाप उसे देखता रहा नाजी ने कहा तुम हैरान हो गए हो कि तुम्हें शक है कि ये पचास हजार सोडानी फौज हमारी वफ़ादार नहीं के अयूबी की नस्बत मुझे और तुम्हें अपना हाकिम और नहीं समझती क्या तुम अपनी फौज को ये कहकर बगावत पर आमादा नहीं कर सकते कि तुम्हें मिस्रियों का गुलाम बनाया जा रहा है और मिस्र तुम्हारा है ने गहरी सांस लेकर कहा मैंने इस इकदाम पर गौर नहीं किया था बगावत का इंतज़ाम एक इशारे पर हो सकता है लेकिन मिस्र की नई फौज बगावत को दबा सकती है अगर उस फौज को कमक भी मिल सकती है हुकूमत से टक्कर लेने से पहले हमें हर पहलू पर गौर कर लेना चाहिए मैं गौर कर चुका हूँ नाजी ने जवाब दिया मैं ईसाई बादशाहों को मदद के लिए बुला रहा हूँ तुम दो तैयार करो उन्हें बहुत दूर जाना है आओ मेरी बातें गौर से सुन लो जकोई तुम अपने कमरे में चली जाओ जकोई अपने कमरे में चली गई और वो दोनों सारी रात अपने कमरे में बैठे रहे सलाहुद्दीन अयूबी ने दोनों फौजों को मदगम करने का वक्त सात रोज मुकरर किया था कागजी कार्रवाई होती रही नाजी पूरी तरह रोज़ गुजर चुके थे इस दौरान नाजी एक बार फिर सलाउद्दीन अयूबी से मिला लेकिन उसने कोई शिकायत न की तफसीली रिपोर्ट देकर सलाउद्दीन अयूबी को मुतमयन कर दिया कि सातवीं रोज दोनों फौजें एक हो जाएगी सलाहुद्दीन अयूबी के नायबीन ने भी उसे यकीन दिलाया कि नाजी दयानत से ताउन कर रहा है मगर अली बिन सुफिया की रिपोर्ट किसी हद तक परेशान कन थी उसकी एटलीजेंस सर्विस ने रिपोर्ट दी थी कि सौडानी फौज के सिपाहियों में बे इतमानी और अबतरी सी पाई जाती है वो मिसरी फ़ौज में मदगम होने पर खुश नहीं है उनके दरमियान ये अफवाहें फैलाई जा रही थी कि मिस्री फौज में मदगम होकर उनकी हैसियत गुलामों की सी हो जाएगी उन्हें माल गनीमत भी नहीं मिलेगा और उनसे बार बर्दारी का काम लिया जाएगा और सबसे बड़ी बात यह है कि उन्हें शराब नोशी की इजाज़त नहीं होगी अली बिन सुफियान ने ये रिपोर्टें सलाउद्दीन अयूबी तक पहुंचा दी ने उसे कहा कि ये लोग तवील मुद्दत से आयश कर रहे उन्हें नई तब्दीली यकीनन पसंद नहीं आएगी मुझे उम्मीद है कि वो नए हालात और माहौल के आदि हो जाएंगे महातरम प्यारे नाजरीन दास्तान का तीसरा पार्ट मुकम्मल हुआ कोई गलती या शिकायत करनी हो तो प्लीज कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकॉन ऑल पर करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर वीडियो पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में खैरा